बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय नेम इज सलीम खान नियाजी, माय फ्रेंड इंस्ट्रक्टर फैसल बासी। आज हम आपको M4 जो है, अगर खुदा ना खास्ता इसका काकिंग हैंडल टूट जाए तो उस सूरत में, ये काकिंग हैंडल अगर टूट जाता है तो उस सूरत में जो है हमें अगर चैम्बर करना पड़ेगा तो हमारे लिए प्रॉब्लम है। चैम्बर नहीं होगी तो उस सूरत के अंदर जो है हम किस तरीके से चैम्बर करेंगे, ये चीज टेक्निक हमने खुद जो है याद की है, आपके साथ शेयर करेंगे। ये बुलन कैरियर ग्रुप, ये समझ काकिंग हैंडल जो टूट गया है, आप अपने जो है तस्मा फोर्सेस जो हम लोग यूज करते हैं शूज में, वो निकाला आपने, इसको बराबर किया, आप चाहे तो उसको गठान वगैरह भी दे सकते हैं। ठीक है, इस सूरत में आपने कर लिया। ये इमरजेंसी की बेस के ऊपर ये आपका तैयार हो गया। इसके बाद आपको इंस्ट्रक्टर फैसल अब्बासी बताएंगे कि आप देखिए बिल्कुल आपका जो काकिंग हैंडल है उसकी तरीके से ये काम करेगा। दोबारा करें, वन मोर, एक मरतबा और करें। यस, ये आपने देखा कि अगर काकिंग हैंडल निकाल दी जाए या टूट जाए तो हमारा वेपन जो है प्रॉपर काम करेगा, प्रॉपर हमारा वेपन उसी तरीके से काम करेगा जिस तरीके से काकिंग हैंडल के साथ करता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज थी काकिंग हैंडल, उसके बगैर भी हमारा वेपन काम कर सकता है। तो ये अपने दोस्तों को टेक्निक शेयर करने का मकसद ये था कि एक अच्छी चीज हम अपने जो फोर्सेस के साथी हैं उनके साथ एक अच्छी टेक्निक्स शेयर करें। यस, गुड लक।